एक छोटी सी गांव में एक पुराना हवेली था जहां लोग कहते थे कि एक भूत रहता है। लोग उस भूत अंकल कहते थे, लेकिन ये भूत थोड़ा अलग था। ना वो डराता था, ना चिल्लाता, ना ही किसी को नुकसान पहुंचता। उसकी सबसे बड़ी परेशानी थी, उससे बहुत भूख लगती थी। एक दिन राजू नाम का लड़का, जो बहुत तेज और नौटंकीबाज था, हवेली में दौड़ता हुआ गया। उसका फुटबॉल हवेली के अंदर चला गया था। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, उससे एक आवाज आई। राजू का डर से बुरा हाल हो गया, लेकिन जब उसने देखा तो एक भूत चप्पल पहने, मफलर लगा के फ्रिज के सामने खड़ा था और वो बिस्किट के डब्बे को घूर रहा था। राजू बोला, भूत हो या शेफ? भूत अंकल बोले, मैं रिटायर्ड भूत हूँ। ए फ्लैट सिर्फ खाता हूँ, डराता नहीं। पर ये हवेली में कोई खाना ही नहीं लाता। टैब राजू ने एक आइडिया सोचा। उसने भूत अंकल के लिए हर हफ्ते अलग अलग डिश बनानी शुरू कर दी। पिज्जा, पराठा, मैगी, हलवा और गोलगप्पा, खीर। भूत अंकल इतने खुश हुए कि उन्होंने राजू के हर एक जाम में उससे हिंट्स देना शुरू कर दिया। रात में सपने में आके राजू टॉपर बन गया। तब से हवेली का नाम पड़ गया भूत कैफे, और हर भूत रात को वहां पार्टी करने आता।